नमस्कार, माई सेल्फ डॉक्टर विकास सेवाड़। आज इस वीडियो में मैं आपसे एक बहुत सी सामान्य सी बीमारी के बारे में चर्चा करने जा रहा हूं, जिसका पाला अक्सर हर किसी की लाइफ में कभी न कभी अवश्य पड़ा है और पड़ता भी रहेगा। जी, सर्दी। क्या आप जानते हैं स्कूल का छूट जाना या काम के छूट जाने के सबसे सामान्य कारणों में से है सर्दी। एडल्ट्स में अक्सर साल में 2 से 3 बार और बच्चों में कहीं इससे भी ज़्यादा सर्दी होती रहती है। तो ये सर्दी है क्या? सर्दी वास्तव में आपके अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट यानी ऊपरी श्वसन तंत्र का एक वायरल संक्रमण है, जो आपके ऊपरी श्वसन तंत्र के म्यूकोसा यानी लैरिंक्स, नाक और गले की म्यूकोसा को प्रभावित करता है। अब जैसा कि मैंने बताया, ये एक सामान्य वायरल संक्रमण है। 200 से अधिक वायरस इस सर्दी को पैदा करने के लिए जिम्मेदार होते हैं। उनमें भी जो सबसे सामान्य होता है वो होता है राइनो वायरस। अब चूंकि ये एक सामान्य बीमारी है तो इसके लक्षणों में आप सभी लोग वाकिफ़ हैं, फिर भी इस वीडियो में मैं कुछ ऐसी सामान्य जानकारियाँ आपके साथ साझा करने जा रहा हूँ जो आपके लिए यूज़फुल हो सकती हैं जब भी आप सर्दी से पीड़ित होते हैं। साथ में होम्योपैथिक उपचार और आपको खाने पीने में क्या सावधानियाँ बरतनी चाहिए जब भी आप सर्दी से पीड़ित हों। जब भी आप सर्दी पैदा करने वाले वायरस के कांटेक्ट में आते हैं तो उस लक्षण दिखने में सामान्यतः 1 से 3 दिन लग जाते हैं। हमारे क्लिनिक पे आने वाले मरीज अक्सर शिकायत करते हैं कि हमारे अचानक से सर्दी हो गई, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं होता है, लेकिन मरीज को ऐसा महसूस होता है कि अचानक से हो गया। अब जो इसके सामान्य लक्षण हैं जो अक्सर हमारे क्लिनिक पे आके मरीज हमसे डिस्कस करते हैं, उनमें है आपकी नम आँखें होना, सर में दर्द होना, छींकें आना, लगातार नाक से पानी गिरना, नाक बंद होना, पोस्ट नेजल डिस्चार्ज। हालांकि मरीज आके ऐसा नहीं बोलता है कि पोस्ट नेजल डिस्चार्ज है, वो जो सिम्टम बोलता है वो ये होता है कि डॉक्टर साहब हमारे नाक के पिछले हिस्से से बूंद बूंद गले में गिरती हुई महसूस हो रही है, उसकी वजह से हमारे गले में इरिटेशन होती है और खांसी आती है। इसको सामान्यतः पोस्ट नेजल डिस्चार्ज बोलते हैं डॉक्टरी लैंग्वेज के अंदर। इसके अलावा जो अलग सिम्टम महसूस करता है वो है थकान, लो ग्रेड टेम्परेचर यानी 102 डिग्री फ़ारेनहाइट से नीचे बुखार और शरीर में बेचैनी। ये तो हुई लक्षण के बाद। अब लक्षण के बाद में आता है उपचार। सामान्यतः जब भी आप सर्दी से पीड़ित होते हैं आप कोई भी उपचार ले सकते हैं। अगर आप होम्योपैथिक उपचार लेते हैं तो इसमें बहुत सारी मेडिसिन आती हैं। इस वीडियो में कुछ सामान्य दवाइयाँ मैं आपके साथ साझा करने जा रहा हूँ जो आपके लिए यूज़फुल हो सकती हैं जब भी आप सर्दी जुकाम से पीड़ित हो। मेरे द्वारा दी गई जानकारी अन्य होम्योपैथ से अलग हो सकती है, क्योंकि होम्योपैथी में डॉक्टर अपने एक्सपीरियंस के आधार पर दवाइयाँ देता है। दवाइयाँ लक्षणों पर आधारित होती हैं। जो सामान्य दवाई आपसे मैं यहाँ पे साझा करने जा रहा हूँ वो है एलियम सिपा, एंथेमिस नोबेलिस, कैम्फोरा, कोरिलियम रूब्रम, जेल्सिमियम, फेरम फोस और बायो नंबर 6। जो पहली सामान्य दवाई है वो है एलियम सिपा। इस मेडिसिन के जो सामान्य लक्षण है वो है कि जब भी आप सर्दी से पीड़ित होते हैं लगातार आपको छींकें आएंगी, आपके नाक से पानी गिरेगा, आपके आंखों में आपको किरकिराहट महसूस होगी, और जो एक मेन सिम्टम आप महसूस करेंगे वो है ये है कि आपके नाक से जो सिक्रेशन गिरता है पानी की तरह, उसकी वजह से आपके होंठ के ऊपरी हिस्से में स्किन उधड़ सकती है और साथ में आपके नाक में घाव हो सकता है। जो दूसरी सामान्य दवाई है इस बीमारी के लिए वो है एंथेमिस नोबेलिस। इसमें भी सामान्यतः लक्षण एलियम सिपा से मिलते जुलते होते हैं, लेकिन जो एक अलग सिम्टम होता है वो है आपको छींकें आएंगी, नाक से पानी आ सकता है, नाक से पतला पानी गिर सकता है, लेकिन साथ में आपके गले में खिंचाव वाला दर्द रहता है। और एक जो अलग सिम्टम पेशेंट महसूस करता है कि उसकी बीमारी बंद कमरे या बंद घर में बढ़ती है। वैसी स्थिति में आपको इस दवाई का यूज़ करना है। जो अगली इंपॉर्टेंट मेडिसिन है वो है कोरिलियम रूब्रम। जैसा कि मैंने पहले आपको बताया था, पोस्ट नेजल डिस्चार्ज यानी नाक के पिछले हिस्से से आपके गले में बूंद बूंद गिरती हुई महसूस होती है। वैसी स्थिति में आपको कोरिलियम रूब्रम को यूज़ में लाना है। जो अगली इंपॉर्टेंट मेडिसिन है वो है कैम्फोरा। जब भी आपके अचानक से सर्दी लग जाए, सर्दी के साथ में आपके गले में दर्द हो, बदन दर्द हो और बुखार हो, वैसी स्थिति में आपको कैम्फोरा यूज़ करना है। इस वीडियो में मैं जो आपसे जो दवाएं साझा कर रहा हूँ उनके मैं आपको मेन सिम्टम बता रहा हूँ, जिससे भी जब भी आप सर्दी से पीड़ित हो तो आप कंफ्यूज नहीं हो आपकी कौन सी दवाई लेनी है। जो अगली इंपॉर्टेंट मेडिसिन है वो है जेल्सिमियम।
एक्यूट कोल्ड यानी नई सर्दी जब भी हो और साथ में गले में तनाव का दर्द हो, वैसी स्थिति में आपके लिए जेलसिमियम यूजफुल हो सकती है। इसका भाई एक इम्पोर्टेंट सिम्टम है, जो आपके नाक से सिक्रेशन निकलता है वो मरीज को गर्म महसूस होता है। वैसा अगर सिम्टम आए तो आपको जेलसिमियम यूज में लानी है। जो अगली इम्पोर्टेंट मेडिसिन है वो है फेरमफोस। ये होम्योपैथी की बायोकेमिक मेडिसिन है और ये टेबलेट फॉर्म में आती है। जब भी आप सर्दी से पीड़ित हो तो सर्दी के लक्षणों के अलावा अगर आपके सर में दर्द हो और अगर आपके बुखार हो, वैसी स्थिति में आपको फेरमफोस का यूज करना है। अगली जो सामान्य दवाई है वो है बायोकेमिक नंबर 6। ये सामान्यतः 5 तरह की होम्योपैथिक दवाइयों को मिला के बनाई जाने वाली बायो कॉम्बिनेशन है, जो अगर दूसरी भाषा में कहें तो ये होम्योपैथिक की सर्दी के अंदर प्राथमिक उपचार मान सकते हैं, जो कि जुकाम के सारे लक्षण कवर करती है। तो ये तो बात रही सर्दी क्या होती है, इसके लक्षण क्या होते हैं और इसका उपचार क्या होता है। अब जब भी आप सर्दी से पीड़ित हो तो दवाइयों के साथ में आपको खाने पीने का विशेष सावधानी बरतनी चाहिए, जिससे आप जल्दी इससे राहत महसूस कर सकें। जो सबसे पहली आदमी कंप्लेंट महसूस कर जब भी सर्दी होता है पेशेंट खाना पीना छोड़ देता है, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। जब भी आप सर्दी से पीड़ित हो आपको कम से कम 3 लीटर पानी पीना चाहिए। इसमें आप सामान्य पानी पी सकते हैं, आप नींबू पानी पी सकते हैं, आप नारियल पानी पी सकते हैं, क्योंकि जब भी आप सर्दी से पीड़ित होते हैं तो बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है। बॉडी को डिहाइड्रेशन से बचाने के लिए आपको लिक्विड डाइट खूब लेनी चाहिए। जो दूसरी पेशेंट कंप्लेंट करता है कि कमजोरी महसूस होती है, क्योंकि जब भी मरीज़ सर्दी से पीड़ित होता है वो खाना पीना छोड़ देता है। आपको ये गलती कभी भी नहीं करनी है। जब भी आप सर्दी से पीड़ित हो आप भरपूर संतुलित आहार लें, हरी सब्जियां खूब खाएं, साथ में आप फ्रूट्स का सेवन खूब करें। फ्रूट्स के अंदर आप विटामिन सी वाले फ्रूट खूब ले सकते हैं, जैसे आप संतरा ले सकते हैं, आप कीवी ले सकते हैं, आप एप्पल ले सकते हैं, आप बनाना ले सकते हैं। अगर आपके खांसी हो तो आपको बनाना नहीं लेना चाहिए। तीसरी जो आपको सावधानी बरतनी है वो ये है, जब भी आप सर्दी से पीड़ित हो आपको डेयरी प्रोडक्ट का यूज़ नहीं करना है। जैसे आपको दही, दूध, छाछ ये अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि इनकी वजह से कफ बढ़ सकता है। अगली जो बात ध्यान रखने लायक है वो ये है कि अगर आप शराब का, तंबाकू का, गुटखे का सेवन करते हैं वो आपको छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये आपकी इम्यूनिटी को इम्पेक्ट कर सकते हैं। आपके अगर सर्दी में कफ हो तो कफ को ढीला करने के लिए आपको गर्म पेय पदार्थ, आप सूप ले सकते हैं, आप गर्म चाय पी सकते हैं, ये लेनी चाहिए। ये कफ को ढीला करते हैं और आपको राहत महसूस करते हैं। साथ में आपको आराम करना चाहिए, जहाँ तक हो सके आप रेस्ट कीजिए, इससे आपको आपके लक्षणों में आराम महसूस होगा। तो ये रही सामान्य जानकारी सर्दी के लिए जो आपके लिए यूज़फुल हो सकती हैं। इसके अलावा अगर आपको और कोई भी मदद चाहिए तो आप नीचे दिए गए लिंक पे जाके आप हमारी मदद ले सकते हैं, आपकी पूरी मदद की जाएगी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।